हेलो हाय नमस्कार गुड आफ्टरनून। आज एक्चुअली दीपर ही ब्लॉग बनाऊँगी कहीं सका पूर्व आज माने काली राति ही नी राति गोटे कम पड़े फेरला बेलू मैंने आज हो गला अलरेडी 8टा होता तो सका से भयस भी पड़ जाए तो सका शुई 8टा बेल आसी शुई 11टा बेले उठिली ऑफिस गली फ्रेश ऑफिस गली ऑफिस जाकि ठीक पुणी आसी लंच आवर आसिल तो मुझे आज ब्लॉगटा तो है ना कम समय ब्लॉगटा बना देवा छोट भी हो कि बड़ हो सब डेली कनेक्ट रहा दरकार यूट्यूब सागर तो से देखा जहाँ तो आसिली मुझे खाई पी सारे तो ब्लॉग बना स्टार्ट करदे कम समय ब्लॉगटा एवं एक्चुअली खाई सारे मुझे लंच आम हो सारा आम लंच आज होता भात होता डाली माने फुलकोबी आलू माने टमाटो फाट पड़ी छुई छुई पड़ी गोटे झोल होता कलरा आलू भजा होता आ गोटे होता आम चिली गोटे होता फुलकोबी गाजर फाजर चिली फिली पड़ी गोटे होता तो खाई सारी तो टे रेस्ट करुच्ची देखा पुणी टे रेस्ट कला देखिए कहीं अलरेडी मोर राति ही टायर्ड होती आसिक सका पहुँचली लेट्रे तो ठीक अच्छे एवं रेस्ट करूँ स्टे ट्यून देखिए अपन नेक्स्ट कौन कर कौन ना ओके हे ता बेक चापी ता बेक चापी दूँ याकू निद भांगला कि याकू बाबा निद भांगला कि लो जाकू जाकू शोला उठे पड़ा ए जाकू निद भांगला आ शोबनी शोपड़ शोपड़ तोर पड़े आस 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 जगिचु क्या जगिचु आ मो पाख पड़े ये बस क्या जगिचु मामा छातु जा छातु जा जगिचु आ आ 5टा बजला मुझे ऑफिस उठी जाऊँ निद भाई ना शोई पड़ी जो दीपर एवं ऑफिस जाऊँ बाहरी निद मैंने प्रबल जोश मत निद हो बहुत खतरनाक निद लाइब्रेरी शोई भी ना ठीक अच्छे फ्रेंड ऑफिस जाए पहुँचे सन्धार कथा दिन सारा कौन करे ना पढ़ी जाती कल कौन करी ओके ठीक अच्छे से तो स्टिल देन देखो वीडियो हेलो फ्रेंड्स मुझे जाऊँगी आम सरकार पटे जो फार्म हाउस कहे फार्म हाउस जाऊँगी तो आप देखो देखते जंगल कौ टाइप देखा एपटे नेचर बहुत माने बहुत बढ़िया बढ़िया देखुचे आहरी आपण मानक मुझे देखी आहुरी बहुत बढ़िया बढ़िया जगह अच्छी एटा तो जस्ट जस्ट ट्रेलर भी भावतु आपने आहरी आगू बहुत भल भल जगह अच्छी आज देखेबी आउ केवे देखेबी देखिए बहुत बढ़िया बढ़िया जबरदस्त कला सिनेरी अच्छे।